हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो कैसे आज हम बात करेंगे Xiaomi Mi 11X के बारे में। ओके, आज को हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट रिंगटोन इन Xiaomi Mi 11X। तो फ्रेंड्स, किस प्रकार से अपने वीडियोस में देखिए आप रिंगटोन वगैरह को सेट कर पाएंगे एंड आपने जो भी कोई भी थर्ड पार्टी सॉन्ग्स वगैरह डाउनलोड किए होंगे तो वह भी आप किस प्रकार से रिंगटोन वगैरह सेट कर पाएंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में देखिए डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होता है। तो गाइस, यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप आइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन पे एंड यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलता है रिंगटोन्स वाला, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको देखिए एमआई की रिमिक्स वगैरह रिंगटोन मिल जाती है एंड यहाँ से भी आप सेट कर सकते हैं। ऑल रिंगटोन्स की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको देखिए आपको Xiaomi की तरफ से कुछ रिंगटोन्स मिल जाती है, तो यहाँ से आप सिलेक्ट करके इसे सेट कर सकते हैं। एंड ऑनलाइन सॉन्ग्स, तो यहाँ से आप ऑनलाइन सॉन्ग्स भी देखिए कर सकते। एंड आपने जो भी डाउनलोड करे होंगे सॉन्ग्स थर्ड पार्टी सॉन्ग, तो यहाँ से आप म्यूजिक में जाके यहाँ से भी इसे देखिए बहुत ईजी तरीके से गाइस यूज़ कर पाते। तो फ्रेंड्स, ये था आज को हमारा टॉपिक। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।